सो गाइस बात करते हैं ब्लूटूथ के बारे में कि आप लोग ने अपने फ़ोन में ब्लूटूथ तो कनेक्ट कर लिया, बट ना ही वहाँ पे साउंड आ रहा है, मीडिया में साउंड नहीं आ रहा होगा या फिर कॉलिंग में साउंड नहीं आ रहा होगा। तो कैसे आप लोग इस प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे, इस वीडियो में हम आप लोगों को कुछ सॉल्यूशंस बताएंगे जिनको फॉलो करके आप लोग यह प्रॉब्लम को डेफिनेटली फिक्स कर सकते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सो आप लोग को सिंपली पहले करना क्या पड़ेगा, एक बार आप लोग अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लीजिएगा। काफ़ी चांस है कि प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। या फिर यह करने से भी अगर आप लोग की प्रॉब्लम फिक्स नहीं हो रही है तो आप लोग को अपने फ़ोन के ब्लूटूथ सेटिंग में जाना है और जो डिवाइस आप लोग ने पेयर्ड किया रहेगा आप लोग को उसके इन्फॉर्मेशन पे जाना है। जहाँ पे हम शो करें इस पर आप लोग को एक आइकन मिलेगा, इस पर आप लोग को क्लिक करना है और यहाँ पे रहेगा यूज़ फोर का ऑप्शन। ठीक है ना, यूज़ फोर रहेगा तो आप लोग को जो फ़ोन कॉल्स रहेगा वो भी ऑन कर लेना है, मीडिया ऑडियो भी यहाँ पे आप लोग को ऑन कर लेना है, क्योंकि जब तक अगर ये ऑन नहीं रहेंगे तब तक आप लोग के फ़ोन में साउंड नहीं आएगा। तो ये आप लोग को चेक करना है, ये आप लोग का ऑन रहना चाहिए। आप लोग की प्रॉब्लम डेफिनेटली फिक्स हो जाएगी। अगर यह तरीका काम ना भी करे तो क्या करें आप लोग, देखिए एक बार क्या करें, ये जो डिवाइस का आप लोग ने पेयर किया रहेगा ना, आप लोग इसको अनपेयर कर दीजिए, उसके बाद फिर से पेयर कर दीजिएगा और डेफिनेटली गारंटी कि आप लोग की प्रॉब्लम यहाँ पे फिक्स हो जाएगी। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।